बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक ये ओल्ड मॉडल बाइक है हमारे पास। इस बाइक में एक प्रॉब्लम है। अब ये बाइक इस वक्त स्टार्ट है, जैसे ही इसका क्लच जो है वो प्रेस करेंगे तो इसके इंजन से आवाज़ आने लग जाती है। अब इसका ये जो है यहाँ से ऐसे क्लच प्रेस करते हैं, क्लच छोड़ना, जैसे ही क्लच छोड़ते हैं आवाज़ ख़त्म हो जाती है, जैसे ही क्लच दबाते हैं आवाज़ फिर आने लग जाती है। अब बेसिकली ये आवाज़ जो है होती किस चीज़ की है, इस फॉल्ट को ट्रेस भी करेंगे आपके सामने और इसको सॉल्व भी करेंगे। सारी डिटेल आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। अब जबकि ये आवाज़ जो है क्लच साइड कवर से ही आ रही है तो हमें ये साइड जो है इसकी मुकम्मल डिसअसेंबल करनी पड़ेगी। इसका सिलेंसर भी खोलना पड़ेगा, मेन फुटबार भी खोलना पड़ेगा, इंजन से ऑयल भी निकालना पड़ेगा, क्लच साइड कवर भी खोलना पड़ेगा और इंशाल्लाह फॉल्ट जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब जो आवाज़ का प्रॉब्लम था, नॉइस प्रॉब्लम था इंजन में, जब हम क्लच प्रेस करते हैं तो सारा प्रेशर जो है इस बैरिंग के ऊपर आता है। अब इस बैरिंग की वजह से ही आवाज़ आने लग जाती है जब ये बैरिंग जो है वो ख़राब हो जाता है। बैरिंग के अंदर प्रॉब्लम क्या होती है, अब बैरिंग के अंदर फ्री प्ले जो है वो ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से जब आप क्लच प्रेस करते हैं तो ये आवाज़ पैदा करता है। और इस आवाज़ को ख़त्म करने के लिए सिंपली आपने करना क्या है, इस बैरिंग को रिप्लेस कर देना है। अब नया बैरिंग फिट करने से पहले इस जगह को अच्छे से वॉश कर लेना ज़रूरी है। अब इसमें जो बैरिंग डलता है उसका नंबर होता है 6000 और क्रॉनलिफान कंपनी का आपको अच्छी क्वालिटी में बैरिंग जो है वो मिल जाता है। इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है और कीमत भी इंतहाई मुनासिब होती है। अब इंजन के अंदर जो भी बैरिंग फिट किया जाता है उसकी सीलें जो हैं आपने ज़रूर निकालनी है ताकि बैरिंग जो है ऑयल में ही चले और बैरिंग जल्दी ख़राब ना हो। अगर सील लगी रहेगी तो बैरिंग जो है वो जल्दी ख़राब होगा। बस आपने सिंपली इस बैरिंग को ऐसे फिट कर देना है। जैन जो है वो आपने नया लगाना है, क्योंकि जब कभी भी साइड जो है वो दोबारा से खोल के फ़िट की जाती है तो जैन जो है उसका ज़रूर रिप्लेस करना चाहिए। अभी आप देख सकते हैं क्लच प्रेस करने से वो जो नॉइज़ थी इंजन के अंदर वो बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। सिर्फ और सिर्फ प्रॉब्लम जो था वो इसके क्लच बैरिंग का ही था। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।